बच्चों के संक्रामक रोगों में काली खांसी भी एक भयंकर रोग है। इसका छोटे बच्चों पर बहुत बड़ा असर होता है। इस रोग की शुरुआत नॉर्मल खांसी से होती है और बच्चे की नाक बहने लगती है। धीरे धीरे बच्चे की यह खांसी बढ़ जाती है और सांस लेने में भी कठिनाई होती है। तो प्यारे दोस्तों, आज हम इसी के लिए आपके बहुत बेस्ट नुस्खे लेकर आए हैं जो आपके एक ही बार में बहुत ज़्यादा असर करेंगे और बच्चे की काली खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, आपसे बस इतना कहना चाहेंगे कि आप वीडियो को पूरे से आखिर तक देखिए। कौन सा नुस्खा कब आप अच्छे से यूज़ कर पाएँ वो तो आप ही समझ सकते हैं। मैंने बहुत सरल इसमें लगभग 4 नुस्खे बताए हैं, तो उन्हें ज़रा ठीक से देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं। प्यारे दोस्तों, मैं फैज़ान मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल DM वर्ल्ड। प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो से नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दो ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। चलिए जानते हैं आज के नुस्खे। आधा चम्मच बकरी का दूध लेकर उसमें आधा चम्मच शहद मिलाकर 3-4 बार बच्चों को चटाएं। काली खांसी 1 हफ्ते में ख़त्म हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, आपको बस क्या करना है, आधा चम्मच बकरी का दूध लेना है। बकरी का दूध आपको कहीं भी मिल जाएगा और उसमें आधा चम्मच शहद मिला लें। 3 या 4 बार आपको बच्चे को चटाना है और फिर भी आपके बच्चे की अगर खांसी ठीक हो जाती है, इसे लगभग 10 दिन चटाते रहें जिससे आपको बच्चे को दोबारा से खांसी ना हो। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं दूसरा नुस्खा। लौंग, जायफल और छोटी पीपरी को 20-20 ग्राम लेकर काली मिर्च 40 ग्राम और मिश्री 100 ग्राम सबको बारीक कर एक चूर्ण बना लें और इसे किसी कपड़े से छानकर मोटा मोटा चूर्ण निकाल दें। जैसे सुबह शाम 1 चम्मच देने से खांसी 3 दिन में ख़त्म हो जाती है। इसे लगभग 10 दिन ज़रूर खिलाएं। दोस्तों, इसमें मोटा चूर्ण आपको यूज़ नहीं करना है। आपको इसका जो बारीक छना हुआ चूर्ण हो कपड़े से जो छान लें, बढ़िया से थोड़ा मोटा कपड़ा हो उससे छान लें और उसके छानने के बाद आपको देना है इस चूर्ण को। अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है तो इसे पिला सकते हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कपड़े से छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं अगला नुस्खा। 250 मिलीग्राम फिटकरी भूनकर थोड़ी सी चीनी मिलाकर दिन में 2 बार खांसी में देने से खांसी 4 से 5 दिन के अंदर ख़त्म हो जाती है और इसे लगभग 11 दिन खिलाएं जिससे खांसी दोबारा नहीं होगी। तो प्यारे दोस्तों, आपको बस यही करना है। 250 मिलीग्राम फिटकरी आप भून लें, किसी भी तवे पे भून सकते हैं इसको, और भूनने के बाद चीनी मिलाकर इसमें 2 बार खांसी में देने से आपकी खांसी 4 से 5 दिन के अंदर जड़ से ख़त्म हो जाती है। तो प्यारे दोस्तों, ये था हमारा तीसरा नुस्खा। अब जानते हैं हम चौथा नुस्खा। लौंग को आग में भूनकर बारीक बारीक चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को सुबह शाम शहद के साथ मिलाकर खिलाएं। 8 दिन से पहले खांसी गायब हो जाएगी। लगभग आपको इसे 12 दिन खिलाना है दोस्तों, इससे आपकी खांसी, बच्चे की जो खांसी है वो दोबारा ना हो सके। तो प्यारे दोस्तों, बहुत अच्छा नुस्खा है और एक बार इसका यूज़ ज़रूर करें। आपको लौंग लेना है और उन्हें भून लेना है, फिर उसको बारीक बारीक चूर्ण बना के पीसना है और उसके बाद आपको ये 8 दिन तक लगभग खिलाना है। सुबह शाम इसको खिलाना है शहद। आइए जानते हैं कि हमें क्या क्या नहीं खाना है। दोस्तों, खांसी के वक्त आपको कोई भी बाजारू चीज़ें ना खाएं, जैसे फ्रिज का ठंडा पानी ना पिएं, कोल्ड ड्रिंक और कोई भी वनस्पति घी की बनी हुई सब्जियां, फास्ट फूड जैसे समोसे, पकौड़ी, चाउमीन, ज़्यादा तेज़ मिर्च वाली कोई भी चीज़ ना खाएं जिससे खांसी ठीक होने में समय लग सकता है। और बच्चों को दुकान की चीज़ों से बचाएं, जैसे कोई भी चॉकलेट, टॉफ़ी ना दें क्योंकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है खांसी के चांसेस रहते हैं और बच्चों को ज़्यादातर इसी से बहुत जल्दी काली खांसी होती है। तो प्यारे दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलता हूँ फिर एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए दुआ में याद रखना और अपना ख्याल रखना। प्यारे दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ।